कबूतर थे हमारे जो बीमार थे, हमने उनको ना ठीक करने के लिए यहाँ पर लाए थे अलहदा से। इनमें से ना एक तो मुझे नज़र आ गया है, ये वाला प्रिल कबूतर, ये यहाँ पर बैठा है, उड़ के पता नहीं कैसे इधर आ गया। इसको अंधेरे में पकड़ना, अभी ना पकड़ो आप, देखो निकल गया। चलिए ठीक है, अब नहीं छेड़ना, ठीक है। ओए बहुत तेज़ है यार, मैं भी चेक करने लगा था कि इनकी कितनी स्पीड में उनको पकड़ पाता हूँ कि नहीं, लेकिन एक झटके में निकलते हैं। मुझे लगता है ये भी जंगलियों की तरह ही तेज़ भागते हैं, जैसे जो यहाँ पर बैठे ना उसको पकड़ने की कोशिश करता हूँ। ये तो आ गया आराम से हाथ में, अभी इसको बाद में पता चला कि किसने पकड़ा, ये तेज़ है। सारे